सभी दोस्तों को नमस्कार, आदाब और सत श्री अकाल। दोस्तों, आज कुछ बारिश जैसी मौसम है और बारिश हो रही है। ऐसे में मैं एक पौधे दिखाने का प्रयास करता हूँ। पौधा कुछ इस तरह से है। इस तरह से पौधे होते हैं, ज़मीन पर फैले हुए, या बेल होती है छोटी छोटी। इसका नाम मेरे मियाँ अमरजीनता के नाम से जाना जाता है। आयुर्वेद में इसे ममीरा नाम से जाना जाता है। इसका औषधीय इस्तेमाल खांसी, बुखार, सिर दर्द और गठिया के दर्द में किया जाता है। यह पाचन सुधारने, सूजन कम करने और लीवर को स्वस्थ रखने में मदद करता है। इसमें एनाल्जेसिक या दर्द निवारक गुण पाए जाते हैं। एंटी इन्फ्लामेटरी गुण भी पाए जाते हैं इसमें। पारंपरिक चिकित्सा में इसके पत्तों का रस का उपयोग खांसी, ब्रोंकाइटिस और श्वास से जुड़ी समस्याओं के लिए किया जाता है। पौधे का अर्क का उपयोग यकृत समस्या के या पाचन सुधारने में भी किया जाता है। पौधे कुछ इस तरह से होते हैं, ऐसे। थैंक यू फॉर वॉचिंग वीडियो।